मेरे भैया वेल्डिंग वाले भी एक इंडियन आर्मी की तरह है। अगर घर से एक बार निकल गए पता नहीं घर सही सलामत पहुंचेगा या नहीं। हर कदम में पूछे मेरी माँ के घर कब आओगे, के घर कब हमारे। मेरे भैया वेल्डिंग वाले भी एक इंडियन आर्मी की तरह है। अगर घर से एक बार निकल गए पता नहीं घर सही सलामत पहुंचेगा या नहीं। हर कदम में पूछे मेरी माँ के घर कब आओगे, के घर कब